हेलो फ्रेंड्स, आज है 11 जून। आज का मौसम देख सकते हैं। फिर आज भगवान एक बार अपनी रंग दिखाने आ गए हैं और ये देख सकते हैं जो कि लगातार ये अपना भी रंग दिखाएंगे। मौसम फुल बना हुआ है, आसमान में भी आप देख सकते हैं। मौसम का कोई कमी नहीं लग रहा और हवा भी आप देख सकते हैं। जो खेत में भी कितना पानी है, थोड़ी देर में ही आपको दिखेगा इसमें कितना पानी है और रहेगा। एकदम हवा भी चलती है, बारिश भी इंसान से साथ पेड़ को देख के समझ सकते हैं कितना हवा चल रहा होगा। इसका तो मुंडी ही गायब हो गया, इस पर वो गिर गया था, क्या बोलते हैं। और जो खेत में पानी लगना शुरू हो चुका है, पहले पूरा पानी था। बारिश एकदम तेज हो रही है, बारिश में कोई कमी नहीं है। और भगवान भी का साउंड सुन सकते हैं, किस तरह बम फोड़ रहे हैं ऊपर बैठे बैठे। आंटी को देखो ऊपर क्या कोठी है, उसमें अनाज है ना, उसको तोपने में लगी है। कैसे भी ढक जाए लेकिन हवा ढकने नहीं दे रही। हवा इतना जोर है जो पन्नी को ही उठा के ले जाए। मेढक राजा भी निकल गया। बारिश होते ही मेढक कहाँ से निकलने लगता है, पता नहीं चलता है। देख सकते पानी पूरा तरफ से भरने की कतार पर इतना गर्मी कर रखे थे भगवान में, तो लग ही रहा था कि बारिश हो गई हो और हो नहीं लगा बारिश। पानी देने के लिए भी कोई कसर नहीं छोड़ता, पूरी तरह से पानी दे के ही छोड़ता है। और ये देख सकते पानी भी सूखने लगा थे, इतनी तगड़ी बारिश है। ये देख सकते हो बांधने का काम लगे बन गया, थोड़ा ही होता है, धीरे धीरे बन ही जाएगा। मौसम देख सकते हो, फुल मौसम है बारिश का, थोड़ा सा भी कमी नहीं है। देखकर लाइट भी जला है।
देखते हुए अपने स्वाद मकान से निहाय के ना होती। ओहो क्या मौसम बढ़िया, देख सकते हैं हरियाली मौसम, इतनी मस्त मौसम लग रही है, हरियाली है और पानी भी लगता है तो और अच्छी है। देखने में क्या बात है, भगवान जी थम गए, बड़ी जल्दी थम गए। मौसम देखिए क्या ही मौसम बना है और भगवान को भी देख सकते हैं मौसम किस तरह बना हुआ है। और काली काली बादल भी चलने लगी उसके ऊपर, पहले वाइट थी। ऐसे पहन लो उधर से। ये क्या है? फूल है क्या है? कौन सा फूल है? पहन लो चप्पल। वो लाइट जल रहा है चप्पल में, लाइट जल रहा है। इधर देख, इधर आके पहन, इधर आके पहन, इधर आ, इधर यहाँ पहनो, यहाँ यहाँ जा, यहाँ जा, इधर आ जा, इधर आ नो, इधर आ जाओ इधर। हाँ यहाँ पहनो, यहाँ पहनो, हाँ यहाँ पहन लो। कैसा देख ले, बना के डाल दूंगा पूरे, समझ ले। अनु क्या खाएगा? पाकू है, एक बार छुइयो। कहाँ है पाकू, कहाँ है पाकू? अच्छा ये पाकू है। नाम क्या है इसका? नाम क्या है नाम? खोलो खोलो अपने से। हाँ खोलो वाले पे देख लीजिए ना मामा, वीडियो ही बनाने पे लगे रहते हैं। ठीक है, क्या पिएगा? क्या पिएगा बता? क्या क्या जल गया? क्या जल गया? क्या जल गया? लाइट जल गया तो बंद है।